ಬಂದಿದ್ದರು ಬೆಳಗಾಂನವರು, ನಮ್ಮವರೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಪಕ್ಷದ ವತಿಯಿಂದ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ್ರು ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ನೆನೆಸ್ಕೊಳ್ಳೋ ಈ ರಾಷ್ಟ್ರಕ್ಕೆ 2ನೇ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯವನ್ನು ತಂದುಕೊಟ್ಟಂಥ ಮಹಾನುಭಾವ ಜಯಪ್ರಕಾಶ್ ನಾರಾಯಣರವರ ಜಯಂತಿ ನಾಳೆ ನಡೆಯುತ್ತೆ. ಆದರೆ ವಿಧಾನಸಭೆ हर जगह बारिश हो जाती है। इसके बाद देवेगौड़ा सब बोले ऐसे ऐसा है तो देवेगौड़ा सब क्या बोले हमारा ना देवेगौड़ा सब एक रैली बनेंगे, एक रैली काढ़ेंगे, फंडे 1200 करोड़ रुपये फंडे पड़ेंगे, 12 नुकसान होगा है, 35,000 करोड़ रुपये नुकसान होगा है, 1200 करोड़ देंगे, सब क्या भी नहीं होगा, रैली निकलनी है। उसके बाद बैठ को आज रैली देवेगौड़ा सब ये 80-90 साल अलग है, हमना भी खुशी हुई। चलो हमारा भी पार्टी का एक CM पिता प्राइम मिनिस्टर भी बैठे थे, इतना अच्छा चल रहे को है, आज भी ये ताकत रखो है। और उनके पास कांग्रेस और बीजेपी के पास कभी ना सिर्फ है, इन्हें हिंदू इन्हें मुसलमान कर इन्हें क्रिश्चियन का देवेगौड़ा साहब और कुमार के पास ऐसी एक नॉलेज है, हर आदमी को भी, हर एक पब्लिक को भी, हर एक कौम को लेकर इंशाअल्लाह ये बार भी शिवाजी नगर से JDS से MLA कांटेस्ट कर दूँ इंशाअल्लाह, मैं फिर भी MLA को कर दूँ इंशाअल्लाह। कई बार हमारे भाई यहाँ से भी मस्तान करता नहीं, मस्तान कुछ खन्ने ये करते नहीं कर को बेफामगी में थे इंशाअल्लाह। कौन कौम का काम करता है, कौन कौम का काम नहीं करता, आज हर एक मुसलमान को मालूम है। पूरा कर्नाटक का तलक हमारा नाम हाजी मस्तान को है इंशाअल्लाह। जो IMA एमिरेट पूरा कंपनियाँ में सब सेटलमेंट आकर को करते थे, पब्लिक परेशान रहो हमारे माँ बहना, वो टाइम वो हमें जाको ये देवेगौड़ा सबको बोलने में पैसा नहीं लेते थे, सभी ले को आज ये सब काम करे। और मैं दूसरे जैसे का लीडर नहीं बनूंगा इंशाअल्लाह। जो ये हमारे चंद लीडर आकर को ही जो कांग्रेस में क्या फायदा है, कांग्रेस में हर एक लीडर को बदल दी, हर एक लीडर जाको मैं 10 साल काम करे तो भी वर्कर्स का वर्कर्स बन कर रहा। और हमारे शिवाजी नगर में 35 साल से खड़ने इसे भी जिगर नहीं था, इसे भी हिम्मत नहीं थी। क्या यो हमारा रोशन बेग साहब ही, रोशन बंदे हमारा अंजुम अमजद नंदे इनो हमारा प्रकाश साहब न सब बोली हर प्रकाश JDS % सिटी % उन्होंने सब बने अच्छे लीडर बनना को, अच्छी पार्टी बनना को, कौम को